बॉडी बना रहे हो? हाँ। तुम्हारे पास बहुत सारी बॉडी हो जाएगी। देखो तुम गेट, अब मेरा बंद हो गया, तुम गेट तोड़ दो बॉडी से। दिखाओ पहले गेट, देखो। वेरी गुड, और सारा तोड़ दो, सारा तोड़ दो गेट। वेरी गुड, तुम्हारे पास बॉडी है। वाह, मैं सारा तोड़ दिया मेरा गेट। थैंक यू। अब मैं यहाँ पे बेड बना दूँ? तुम थक गए हो? नहीं थकी हूँ। तुम सोओगे? नहीं। तो मैं बेड नहीं बनाऊँ? हाँ। बनाऊँ? नहीं। सोना है, मैं बेड बना देती हूँ। आ जाओ, बॉडी बनाओ। बॉडी बना दो, जाओ बाय। अयो, कुहू को सोना है, मुझे बेड बनाना पड़ेगा जल्दी, मैंने तो वो उदास हो जाएगी। इसके लिए तो बहुत बॉडी चाहिए होती है, मेरे पास तो नहीं है, बट कोई बात नहीं, आई विल ट्राई। हाँ हाँ, ओके, मैं बेड बना रही हूँ आपके लिए। ओके, आप थोड़ी देर में आना। वो तो चली गई, मैं उसके लिए बेड बनाने पड़ेगा। देखो बन गया बेड। हो, वन मिसिंग है, ये रहा। बहुत ज्यादा ताकत लगाई है। बन गया बेड। अब कुहू के लिए बॉडी बनाने का रख देती हूँ। इधर कुहू बॉडी बना लेगी। ये देखो कुहू का छोटा वाला घर, इसके अंदर ये स्लाइड, ये घर। वो देखो ऑफिस का काम कर रही है। उसके आने के पहले हमें उसकी गाड़ी में, अब ये तो मेरी गाड़ी है। मेरी गाड़ी अब मैंने अपनी गाड़ी रख दी। मैं उसको फ़ोन करती हूँ कि वो जल्दी से आ जाए। घर के अंदर जाके अपना फ़ोन ले लेती हूँ। हो, मेरा फ़ोन तो गुम गया, कोई बात नहीं, मैं इससे देखती हूँ। देखो दिख रहा है, देखो दिख रही है, वो आ रही है क्या? दिखी कुहू? नहीं दिख रही। वो थोड़ी देर में आ जाएगी। मैं घर के अंदर चलती हूँ और गेट बंद कर देती हूँ। छक, गेट बंद कर दिया। कौन है? मैं हूँ मम्मा। मैं पापा हूँ, पापा। बहन हूँ। अच्छा, गेट खोल देती हूँ, आ जाओ। तुम थक गई होगी, खाना खाना है? नहीं। चलो खाना बनाते हैं। कुछ भी नहीं लिया, अंदर कर जाती। बाय। बाय। खाना नहीं खाना। अब नीचे वाले घर में चले जाओ। क्यों ऐसे मुझे इधर कर? तब मैं नीचे वाले घर में जा रही हूँ। बाय। हम दूसरे घर के जाएंगे। नहीं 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 नहीं। हाँ, मैं जाऊंगी नीचे वाले घर में, मुझे जाना है। मुझे जाना है। अरे ये तो चली गई, ये तो घुस गई अंदर। हाय, आप अंदर आ गए। अब उधर से आ जाओ। वो जल्दी से आ रही है, मैं वहां पे गेट खोल देती, गेट बंद कर देती हूँ। चेक।
देखो गेट बंद कर दिया और खिड़की खोल दिया। देखो मैंने गेट बंद कर दिया। कू कैसे आओगी? देखो ओह इसके पास तो इतनी सारी बॉडी, इसने पूरा गेट ही तोड़ दिया। आ गई यहाँ। आपकी गाड़ी कहाँ है? मेरी गाड़ी तो ये रही। चलो घूमने चलते हैं। टुगलुक टुगलुक टुगलुक। ये देखो मेरे पास यूनिकॉर्न है, तुम्हारे पास हाथी है। चलो स्लाइड पे चलते हैं। कुहू ये देखो क्या हो गया, हम इसके अंदर से कैसे जाएंगे? आइडिया। क्या कर रही हो? अब गाड़ी कैसे आएगी? गाड़ी को भी ले जाओ। फुस। मेरी भी गाड़ी आ रही है, ले जाओ इसे भी, बहुत बॉडी है तुम्हारे पास। चलो मैं भी जा रही हूँ। क्या हुआ?